2020 से लेकर अब तक हर जगह तहलका मचाने के बाद अब आपके सामने पेश है डीजे लाइन के जिद्दी बादशाह, जलालपुर अंबेडकर नगर के किंग कहे जाने वाले शुभम डीजे। तो आइए आपको लेके चलते हैं आपके चहेते शुभम डीजे के एक बेहतरीन साउंड चेक के तरफ, जिसका शीर्षक है हम कथा सुनाते राम सकल गुणधाम की। हम कथा सुनाते राम सकल गुणधाम की। हम कथा सुनाते राम सकल गुणधाम की। तो लीजिए पहले वोकल टेस्ट का आनंद। शुभम डीजे प्लीज प्ले द वोकल। शुभम डीजे प्लीज प्ले द वोकल। मृदु स्वर कोमल भावना रोचक प्रस्तुति ढंग एक एक कर वर्णन करे लब कुश राम प्रसन्न। वोकल टेस्ट पूर्णतया संपन्न हुआ। आइए आपको सुनाते हैं अपने अनोखे अंदाज में अपने डीजे की झनकार। शुभम डीजे प्लीज प्ले द ट्रबल विथ वोकल। मुनिवर विश्वामित्र सब सजले लक्ष्मण राम सिया स्वयंवर देखने पहुंचे मिथिला धाम। ट्रैवल टेस्ट पूर्णतया संपन्न हुआ। आइए मित्रों, अब आपको सुनाते हैं शुभम डीजे का भयंकर बेस। शुभम डीजे प्लीज प्ले द बेस विथ ट्रैवल एंड वोकल। डीजे शुभम, जलालपुर।